तो हेलो एवरीवन, की हालचाल, सत श्री अकाल, बड़ों को राम राम, छोटों को प्यार। तो आज के बेहतरीन ब्लॉग में आपका फिर से स्वागत है। तो जो आज का ब्लॉग होने वाला है वो अर्चित की बाइक को लेके होने वाला है, क्योंकि यार इसकी बाइक में 5 या 6 हज़ार RPM के आसपास पहुंचते ही बाइक मिसिंग मारती है। तो कंपनी वालों ने बोला था इसका फ्यूल पम्प चेंज कर दो तो कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। तो फ्यूल पम्प भी चेंज करवा दिया है, लगभग 6,500 रुपये का था। उसके बावजूद भी इसके अंदर अभी भी मिसिंग की प्रॉब्लम आ रही है। तो कंपनी का ओनर ये बोलता है कि आपको किसने कहा था कि फ्यूल पम्प चेंज करवाने से ये प्रॉब्लम चली जाएगी। तो मैं आपको बता दूं, फ्यूल पम्प चेंज करवाने के लिए इनके ही मैकेनिक ने बोला था कि सर आप फ्यूल पम्प चेंज करा दो तो ये प्रॉब्लम चली जाएगी। तो अब ये प्रॉब्लम नहीं गई है, तो अब जा रहे हैं उसके पास। जो इसका पुराना फ्यूल पंप था तो वही लगवाएंगे, और हो सका तो उसको वापसी करवाते हैं। बाकी वहीं चल के देखते हैं कि क्या होता है क्या नहीं। तो चलो चलते हैं। तो ये है FZ 250, तो इसमें ही काम होना है। तो वही हम लोग यामा के शोरूम में पहुंचने वाले हैं। वहां चल के देखते हैं अब इसके साथ क्या बातचीत होती है क्या नहीं। होप कि ये पार्ट इनका वापसी हो जाए। अपनी बाइक तो यहीं पार्क करेंगे भाई, सीधी सीधी सी। तो हम पहुंच गए यामा के शोरूम और सर्विस सेंटर भी। चलो भाई, एक को पता है कि साला फ्यूल पंप की दिक्कत नहीं है, फिर भी चेंज नहीं हुआ ना। क्या लो भैया? रात को स्टार्ट मैंने मैकेनिक को बोला है, मैं भाई बार चला के देख ले, ये दिक्कत आती है। वापस आके बोल रहा भैया ठीक है। बिलिंग करा के निकला हूँ मैं, जब इनके अंकल के सामने क्या होता है, बिलिंग करा के निकला हूँ, चला के वापस ले आया। प्रॉब्लम आ रही है ना इसमें? तो फ्यूल पंप की प्रॉब्लम है नहीं है। मैकेनिक भी PhD करके बैठे हुए हैं यहाँ पर भी। तो पुराना वाला लगवाना है। ये हमारे शुक्ला साहब हैं, ये शक्ल देख लो इनकी। ये ये हर चीज दुखी रहता भाई, जिंदगी से दुखी है ये। जब बेफालतू 6,500 रुपये तो बंदा दुखी रहता है। कैसे हैं फिर? कैसे हैं? भाई बाथरूम के अंदर बनाया गया ये। कस्टमर वेटिंग भाई, 6 बंदों से ज़्यादा बंदा रुक ही नहीं सकता यहाँ पर। मजाक देख रहे हो तुम? वेटिंग 2 बंदे बाहर कर रहे होते हैं, देखो ये कर रहे वेट ऐसे। ये यामा वाले, ठीक है भाई। 6 कुर्सियाँ हैं और बाइक देखो, और ये सारे बंदे आ जाए तो कहाँ वेट करेंगे। वेटिंग रूम देखो यार, एकदम मतलब प्यार आ गया भाई साहब। वॉशरूम लग रहा है मेरे को तो पूरा ये। ये
यामा है, फरीदाबाद वाला, नाम का यामाहा है, यामाहा। तो ये है इसका नया वाला फ्यूल पम्प जो इसमें डाला था, अब इसमें पुराना वाला डलना है।
स्टार्ट करने के बाद जब से करूँगा 100 करवा अपनी गैस पे बैटरी चलेगी और वायरिंग नहीं होगी। हाथ पे डालो, फ्लैश मारियो। क्या है? पानी पानी है। पानी था ना? जीटी में भी यही हुआ था क्या? ऊपर से लेके कितना आपकी ऊपर से वो था रोल ओवर था। बस भाई दोनों सर्विस सेंटर पे गए थे, दोनों ने एक ही चीज़ बताई थी और उनके पास पार्ट ही नहीं था उसका। अंजलि में तो पार्ट ही नहीं था और फिर उसमें मिल गया था ओखला वाले पे। पता पानी कैसे गया है? जब एक्सीडेंट हुई थी ना इसकी, ये हुई होगी यहाँ, ये होगी ये बाहर खड़ी रही है 2-3 महीने बाद खड़ी हुई तो बड़ा रश नहीं लगा। रश क्या लगा पूरा चेंज वो साला चाटा मंकी पट भी यहाँ करते हैं। नहीं उसमें तो था ना लॉकडाउन चक्कर में खड़ी होगी, फिर भी सारी बाइक अंदर करते हैं। हाँ हाँ बिल्कुल। नहीं तो जो एक्सीडेंट हुआ था ना उसका यार के अंदर क्लॉटिंग हो रखी है तो बंदा नहीं बचता है। क्लॉटिंग हो गई थी, बाहर निकला था ब्लड, अंदर ही थी क्लॉटिंग, खून जम जाता है। सर में खून जमा होगा फिर इसके अंदर भी क्लॉटिंग है उसके बाद। अभी ठीक नहीं हो, अभी मेडिसिन से ठीक रिकवर हो रहा है रिकवर, लेकिन क्लॉटिंग हो रही है। तो भाई पैक तो कर दी है, बाकी चलते हैं बाहर फिर देखेंगे इसका क्या है। इंजेक्टर भी साफ़ कर दिया है और पुराना वाला फ्यूल पंप लगा दिया है इसका। लेट्स सी क्या होता है, देखते हैं। अब आ रहा है भाई सुसु कर रही सुसु।
देख रहा है कितने स्पीड में आया है। तो भाई पुराना वाला फ्यूल पंप इसमें दोबारा लगवा दिया और जो इसका इंजेक्टर था वो भी क्लीन करवा दिया, उसके अंदर पानी था बट प्रॉब्लम अभी गई नहीं है इसकी। तो जो गैस टेम्परेचर सेंसर है तो उसका इशू आ रहा है थोड़ा सा, तो उसकी वजह से वो मिसिंग मार रही है। तो अभी चल रहे हैं दूसरे वाले सर्विस सेंटर पे, क्योंकि नॉर्थन में काम तो हुआ नहीं। तो अब चलते हैं वहाँ पर, फिर देखते हैं। ये डुगडुग क्लब। काफी बढ़िया आवाज। तो भाई देखो ये टूटा पड़ा लिखा ना भाई, ये देख रहे हो, इसमें ये कनेक्शन टूटा पड़ा है, इस वजह से प्रॉब्लम आ रही थी। तो भाई ठीक करेंगे। अर्षित भाई कैसा लग रहा है फिर बाइक का काम होने के बाद? बहुत बढ़िया भाई। सेटिस्फेक्शन हुई नहीं हुई? सेटिस्फेक्शन हुई नहीं हुई? बहुत ज़्यादा एक्चुअली मतलब काम काफ़ी अच्छा है, काफ़ी ज़्यादा। तो भाई बाइक का काम हो गया कंप्लीट। तो ब्लॉग को करते हैं यहाँ ख़त्म, और चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करना बिल्कुल ना भूलें, और कमेंट्स भी कर दिया करो। हम पैसे चार्ज नहीं करते उस चीज़ के। चलें भाई? चलो भाई चलो। है बदमाश आदमी।